गंगे मैया की गणपति बप्पा रोइंग अच्छा करना, ठीक है, टीम वर्क के साथ। तो रेडी हो? रेडी। भैया आगे जाओ, आप फ्रंट में, गो आई साइड, टाइटैनिक पोज दो एकदम। इतने भी थोड़ा ऊपर रखो रोप, थोड़ा ऊपर से पकड़ो रोप, बस। हाँ ऐसा चलो। ओके, पैडल फॉरवर्ड, मूव योर बॉडीज। फास्ट करना है, फास्ट। रस्सी पकड़ के रखो आप, चलो फास्ट करो, फास्ट। चिल्लाना नहीं है, चिल्लाना नहीं है। फॉरवर्ड करो भाई, फॉरवर्ड कर, फॉरवर्ड करो, फॉरवर्ड फॉरवर्ड फॉरवर्ड। पूरा भैया फॉरवर्ड करो, फॉरवर्ड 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 करो भैया, फॉरवर्ड करो। अरे फॉरवर्ड करो, फॉरवर्ड करो, फॉरवर्ड करो। ओके स्टॉप। से लाउडली गंगे मैया की गणपति बप्पा। अभी इससे बड़ा रैपिड आएगा, थोड़ा और अच्छा रोइंग करने की कोशिश करो, ठीक है? तो कैसा लगा? मजा आ गया पूरा। मैं भैया पीछे आ जाओ।